तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल वन। तो दोस्तों, ये अपनी हेल रेजर P92 CO2 एयरगन, नो लाइसेंस नीडेड इन इंडिया। 5 राउंड इसमें मैंने लोड किए हैं। आगे मेटल के टारगेट पे शूट करते हैं एंड देखते हैं कैसा रिजल्ट आता है। नो लाइसेंस नीडेड, बाय करने के लिए व्हाट्सएप कीजिए, हमारी वेबसाइट पे जाइए। ऑल ओवर इंडिया हम डिलीवर करते हैं। होपफुली कैमरा रिकॉर्ड कर रहा है। तो ये रहा, ये देखिए दोस्तों, 5 राउंड चलने के बाद ये कुछ इस तरह वापस लॉक हो जाती है। रशियन मैक्रोव की हूबहू कॉपी है दोस्तों ये। थैंक यू फॉर वॉचिंग।